Good morning, kids. How are you all? I wish you all are very fine. Today, your English class, and in this class, we are doing sound of vowel I. Our book name is Smart Learner My Maths Workbook. Yes, page number 10. Okay. So, our topic: see the words in the balloon and write them under the correct sound. हमें ये बैलून देखना है और इसके अंदर जो ये वर्ड्स लिखे हुए हैं वोवल साउंड आए वाले, इनको रीड करना है एंड देन यहाँ हमें कुछ साउंड दी गई हैं किससे रिलेटेड, वोवल साउंड आई से रिलेटेड. ओके, तो इनकी रिगार्डिंग हमको यहाँ पे स्पेस जो दिया गया है इसमें हमें इनकी रिगार्डिंग वर्ड्स लिखनी है. कहाँ से देख के? बलून में से. यस, बलून में से देख के हमें, जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, आई डी वर्ड्स वाले, जैसे आई डी डिड एंड रिड, ये दोनों वर्ड्स हमारे कहाँ जाएंगे? आई डी, यहाँ लिखे जाएंगे. ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले हमने आईडी वाला वर्ड ढूंढा है तो हम अब इनको लिखेंगे. ओके, डिड, DID, डिड एंड रिड, रिड एंड नाउ IG साउंड वाले वर्ड्स देखेंगे हम. IG बिग, IG एंड देन NIG निग. ओके, BIG बिग एंड NIG निग. Now I am. Okay, I am him. Him, him, dim. Him, dim. And now I N. Okay, IN, KIN यानी क ई न किन, प ई न पिन. दोनों वर्ड्स ये हैं. क ई न किन एंड प ई न पिन. आई पी. ओके, प ई प पिप, ज ई प जिप, प ई प पिप and zip zip. And now IT, FIT fit and LIT lit, for eater fit, lit lit, for eater fit and eater lit. तो आप देखिए हमने ये सभी वर्ड्स यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं. वोवल साउंड ID के DID डिड, RID रिड, DID डिड, BIG बिग, NIG निग, HIM हिम, DIM डिम, KIN किन, PIN पिन, PIP पिप, ZIP जिप, FIT फिट, LIT lit. And now next page. Look at the picture and write the names using jumbled letter. अब यहाँ पे हमें पिक्चर दी गई है, इनको हमें रिकॉग्निशन करना है, पहचानना है एंड देन यहाँ पे हमें जम्बल वर्ड दिए गए हैं इसी की रिगार्डिंग, तो हमको ये करेक्ट फॉर्म में लिखना है. ओके, जैसे ये क्या है, बिब, बिब, BIB बिब. Yes,
B-I-B, bib. And now ये है fig. Fig means फ्रूट होता है अंजीर. ओके. F-E-G, fig. Yes. K-E-D, kid. K-E-D, kid. And for eager fig हमने लिख लिया है. ओके. एंड देन ये क्या है? पेन. और पेन देखिए कहाँ लिखा है यहाँ पे, P-E-N, पेन. P-E-N, पेन. एंड नाउ सिम. ये क्या है? सिम, जो हम मोबाइल्स में डालते हैं, सिम. सो सिम की स्पेलिंग क्या होती है? S-I-M, सिम. S-I-M, सिम. पर यहाँ पे देखिए ये क्या है? जिप. और इसकी स्पेलिंग जंबल वर्ड में दी गई है. अब हमें करेक्ट फॉर्म में क्या लिखेंगे हम? Z-I-P, जिप. यस. और अब आप देखिए लास्ट वन. दिस इज, ये क्या है? किट, जो डॉक्टर्स के पास होती है. तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे इसको करेक्ट फॉर्म में? क-ईट, किट. क-ईट, किट. तो हमारा ये पूरा वर्क जो है हमने इसको कंप्लीट किया है. अब सबसे पहला वर्ड है हमारा बिब. दिस इज बिब. फिग. ओके. किड, he is kid. Pin, this is pin. Sim, ओके. जिप, ये जिप है. और ये किट. यस. एंड नाउ रीड द वर्ड्स गिवन इन द स्टार एंड राइट 2 more words, more rhyming words. बिग के आपको राइमिंग वर्ड्स करने हैं और डिप के राइमिंग वर्ड्स करने हैं. जैसे बिग का क्या हो सकता है बताएंगे? बिग और निग, है ना. और क्या होगा? फिग. यस. बिग, निग, फिग. डिप, DIP, डिप. और बोलिए, आप बताएंगे जिप, है ना. जिप हो जाएगा. डिप, जिप. और बोलिए अभी पिप. ओके. तो ये वाला वर्क जो है आपको करना है. दिस इज योर होमवर्क. मैंने आपको वर्ड्स बता दिए हैं. ओके. अब आप लिख सकते हैं इनको. और आप जब ये वर्क पूरा कंप्लीट कर लेंगे देन आप पिक लेकर मैम को सेंड करेंगे. ओके. और अब आप एक बात बताइए बेटा, जो मैंने आपको थॉट दिए थे वो आप फॉलो कर रहे हैं या नहीं? यस. अब आपकी जो मम्मा है वो मुझे फ़ोन से बताएंगी, फ़ोन करके बताएंगी कि आप उस मेथड को जो मैंने बताया था आप उसको फॉलो कर रहे हैं या नहीं. और ये जो मैंने फोनिक में जो रीडिंग करते हैं बेटा, आप सिंपल रीडिंग वाली जो आप वीडियो भेज रहे हैं लेकिन फोनिक में नहीं भेजते हैं. प्लीज़ सेंड मी. ओके. और जब आप रीड करते हैं तो आप फोनिक में ही रीड करिए. देखिए कितनी आसानी से रहती है. जिप है. ज़-ई पर जिप. क-ई न किन. प-ई न पिन. प-ई प पिप. फ-ई ट फिट. ल-ई ट लिट. ब-ई ग बिग. ह-ई म हिम. बहुत इजी है बेटा. और जब आपको नहीं आती है तो आप मैम को कॉल करके पूछ सकते हैं. यस. थैंक यू. टेक केयर. बाय बाय.